एक गांव में दादी माँ अकेली रहती थीं। उनके पास एक बोलने वाला तोता था जो हर सुबह उन्हें सुप्रभात दादी माँ कहकर जगाता। दादी उसे दाने खिलाती और प्यार करती। एक दिन दादी बीमार हो गईं। तोता गांव वालों को बुलाकर मदद लाया। सबने मिलकर दादी को ठीक किया। अब तोता हर किसी को कहता, दादी माँ की सेवा करो। दादी मुस्कुराती और तोते को गले लगाती। लेकिन दादी रो रही है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।